YouTube ऐप पे बेल आइकन दबाइए, हमारे लेटेस्ट वीडियोस के सारे अपडेट्स पाइए। Hey guys, मैं हूं निर्भय एंड दिस इज फंक यू एंड थैंक यू सो मच गाइस पुरानी वीडियो को इतना प्यार देने के लिए। एंड आज का प्रैंक होने वाला है यही प्रैंक होने वाला है, फेक स्नीजिंग प्रैंक। चलो देखो और मजा करो। ओ चचा, कौन सा कॉलेज है? क्या बोलते हो भाई? अरे कौन सा कॉलेज है? पुलिस चौकी के बाजू में अरे अरे ये इधर ही आगे, मतलब डोमिनोज की लाइन में किधर? नहीं है। कौन सा ये वाला है? हाँ यार, अरे क्या हो गया चचा? अरे कुछ नहीं होता, अभी सब गया चचा। और कोई कॉलेज नहीं है इधर, रहेगा ना आगे? सॉरी सॉरी। भाई यहाँ पे कॉलेज कौन सा है? कॉलेज नहीं, इस साइड में नहीं है। पता नहीं, कोई भी कॉलेज नहीं है? पता नहीं है, होगा कोई ठाकुर कॉलेज है बट कहाँ पे हाँ। है ये नहीं पता है। और दूसरा कोई? नहीं, दूसरा कोई पता नहीं। सॉरी। रोमान क्या हो गया? छींटे उड़े इसलिए पूछ लो ना शर्ट पे अपने। कोरोना तो नहीं है ना? हो सकता है भाई। हाँ तो कर दो चचा। भैया मस्ती कर रहे थे, पानी किया था आपके पास। ये पानी था, मस्ती कर रहे थे। ठीक है। तो होप आपको ये वीडियो देखने में मजा आया होगा। इफ मजा आया तो आपको पता है क्या करना है, दबा के ढेर सारा लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो एंड डू सब्सक्राइब टू फंक यू एंड ऑल्सो फॉलो अस ऑन इंस्टाग्राम में जरूर फॉलो करो, वहां पर भी ढेर सारा कंटेंट हम डाल रहे हैं। एंड तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।